तो दोस्तों आज हम अपने न्यू बजिस पैरट्स को यहाँ शिफ्ट करने वाले हैं, जिसके लिए हमें पहले यहाँ से ये गिनी पिग और रैबिट्स को बाहर करना होगा। पर उससे भी पहले हमें इस बजिस को यहाँ से निकालना होगा जो इसके अंदर घुसा है। रैबिट्स और गिनी पिग को यहाँ से निकालने के बाद मैं लग गया यहाँ की सफाई करने। झाड़ू लगाने के बाद मैंने हर तरफ डेटॉल की स्प्रे कर दी और कुछ टाइम के लिए इसे सूखने के लिए छोड़ दिया। फाइनली अब बारी थी इन सभी पैरट्स को इस न्यू मिनी कॉलोनी में छोड़ने की। तो मैंने यहाँ से इनका केज उठाया और इस कॉलोनी के अंदर घुसा दिया। फिर मैंने इस केज का गेट खोलकर इन्हें निकालना शुरू कर दिया। सभी बजिस केज से निकलते ही इधर उधर उड़ने लग गए, पर कुछ ही देर के बाद ये सभी नीचे बैठ गए और ये दो बजिस इस केज में ही थे जिन्हें मैंने खुद से निकाल कर छोड़ दिया। पर इसी दौरान यहाँ से एक फीमेल निकलकर बाहर आ गई, जिसे मैंने पकड़कर वापस से अंदर छोड़ दिया। इसी के साथ वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब कर लेना।